वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस्त्री का थर्मोस्टेट कैसे चेंज किया जाता है। सबसे पहले आप इस्त्री को खोल लें। ये हमारा इस्त्री का थर्मोस्टेट। अब इसको हम चेंज करना है। ये है 2 पॉइंट इसके जो ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये काम का नहीं रहता। ये है हमारे पास नया थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट तो हमने लगा लिया। अब इसको एडजस्ट करना है, इसकी लाइन को। अगर ये इसके साथ मिला हुआ होगा तो ये डायरेक्ट होगा। इसको तकरीबन इतना फासला दें तो ऊपर से जो तार लगाते हैं इसके अंदर, हमारा तकरीबन काम आधा हो चुका है। थर्मोस्टेट हमने लगा लिया है। इसके दरमियान फासला भी है। इस तरह से आप लोगों ने इसको एडजस्ट करना है। दोनों पॉइंट्स के दरमियान थोड़ा फासला होना चाहिए। जब ये तार इसके अंदर लगाते हैं, इसके ऊपर से दबाव जोर देते हैं, जब ये पॉइंट आपस में साथ मिलते हैं तो इस्त्री चल पड़ती है। इस्त्री का हैंडल चेंज करने की हमने पहले एक वीडियो बनाई है, वो आप देख सकते हैं कि इस्त्री का हैंडल कैसे चेंज किया जाता है। इस वीडियो में भी हम हैंडल चेंज कर रहे हैं इस्त्री का।
हमने जो थर्मोस्टेट लगाया उसका एक पॉइंट ये वाला है और दूसरा जो है इसके साथ कनेक्ट है। ये वाला डायरेक्ट इस तरीके के एलिमेंट के साथ मिला हुआ है। अभी हम बाहर से जो मेन लाइन लगाएंगे, एक थर्मोस्टेट के इसके साथ इस मेन पॉइंट के साथ कनेक्ट करेंगे, दूसरा जो है जो एलिमेंट के साथ डायरेक्ट कनेक्ट है उसके साथ लगाएंगे। अभी जो छोटी सी लाइट लगाते हैं उसका एक कनेक्शन इसके साथ लगाएंगे, दूसरा जो है इसके साथ। मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। हमने कनेक्शन कर दिए हैं, अब चला के देखते हैं इस तरीका। ये अभी डायरेक्ट है। अब इसको सेट करते हैं। इसका स्पीड वॉल्यूम ये है, इसको हम कम करेंगे। अगर इसको हम टाइट करेंगे तो ये देर से चलेगी। अगर इसको हम खोलते जाएंगे, लूज़ करते जाएंगे तो ये डायरेक्ट हो जाएगी। ये हमारा थर्मोस्टेट चेंज हो गया, अब इसकी चल रही है। अभी हमारा काम कंप्लीट हो गया है। अब हम इस तरीके बंद कर रहे हैं।